Dr. Amarinder Singh and you, Bhupesh Baghel ji, I wanted to ask you ki aaj subah finance minister spoke with us here at the HT summit and she said something very significant. I know many states have been complaining that they haven't been paid given their GST dues, and she said it's simply because the collection hasn't been enough because the rates were changed so many times. And she said, of course, she understands the problems that the states have raised, that the complaints that they've raised, yet, you know, there isn't that much they can do about it. How would you? I don't think she understands the problem the states are having. Let me tell you this. We are facing it every day. Now, my colleague here has some revenue coming in from mining and other things. I have nothing. I have only excise duty, and I have a little bit of mining, which is sand, which is a couple of crores, and that is all the revenue. All the revenue sources we have passed on to GST, and that is the responsibility of the government with the finance minister to ensure that in the first couple of days of the month, that should come to us. Now, I have not received my GST since August. I have now just paid salaries late, and that also by borrowing money. Is that the way the states are supposed to be functioning? And what does she mean by saying that she doesn't know that that there is some the states are not collecting? We have given whatever GST has been collected, and what has to be given to the center has been given by Punjab. If some other state has not given it, I do not know. But certainly, my finance minister must have met her, I think, 5 dozen times. The last meeting they had was 3 days ago. And every time the promises are made, yes, today, tomorrow, and day after tomorrow, then what do I do? How can our states function this way? We can't keep borrowing to pay salaries. Bhupesh ji, wo keh rahe hain ki genuine problem hai, wo samajhti hai, aap logo ke problems hai, lekin collections hi itne nahi hue hain, to fir wo kaise paise dein? Ab Sitharaman ji, ab pyaaz ke bare mein nahi samajhti, to arthavyavastha ke bare mein kya samjhegi? देश को कब प्याज की जरूरत पड़ेगी, कितने प्याज की जरूरत पड़ेगी, वो नहीं समझती तो देश का अर्थव्यवस्था कैसे समझेगी? आज देखिए, हम लोग उत्पादक राज्य हैं। छत्तीसगढ़ में आयरन स्टील का उत्पादन होता है, सीमेंट का उत्पादन होता है, एल्युमिनियम का उत्पादन होता है, हमारे टीन भी है, सब कुछ है हमारे यहाँ। लेकिन हुआ क्या, जो उत्पादक राज्य है वहाँ GST हमको लाभ नहीं मिलता, जो उपभोक्ता है उसको मिलता है। तो हमको सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ, जिस प्रकार से कैप्टन साहब ने कहा, अभी हमारे यहाँ अभी पैसा नहीं दिए हैं हमको 900 करोड़। पैडी प्रोक्योरमेंट की भी प्रॉब्लम है हमारे यहाँ भाई, हम तो उसे पैसा भी नहीं मांग रहे हैं। हम अपने किसानों को यदि 2500 रुपये देना चाहते हैं, भारत सरकार के एक बात लिख के देना है कि भाई ठीक है, वो एक तुगलकी आदेश निकाल दिया June 2014 में कि यदि आप किसानों को बोनस देंगे तो हम आपके राज्य से चावल नहीं खरीदेंगे। हम आपसे बोनस के लिए पैसा नहीं मांग रहे हैं। मनमोहन सिंह जी प्रधानमंत्री थे तो उन्होंने MSP बढ़ाया भी और उसके बाद बोनस भी दिया सेंट्रल से। हम सेंट्रल से बोनस की उम्मीद भी नहीं कर रहे हैं। हम तो इतना ही कह रहे हैं कि भैया हमको केवल अनुमति दे दो, हमारे जो चावल हर साल लेते थे वो ले लीजिए, है ना, जैसे लेते थे। हम उसके बोनस के लिए पैसा नहीं मांग रहे हैं, उसके लिए अनुमति नहीं दे रहे हैं। लेकिन हमने किसानों से वादा किया, हम आपके जेब में 2500 रुपये देंगे, मतलब देंगे, आप उसको दूसरे तरीके से दूसरे हेड से दे देंगे। मान लो उड़ीसा में कालिया चल रहा है, रायतू चल रहा है, आंध्र प्रदेश तेलंगाना में, तो हम उसी प्रकार से दे देंगे, लेकिन अपने किसानों को देंगे। इससे फायदा ये हुआ है कि हमारे प्रदेश में मंदी का कोई असर नहीं हुआ। किसानों के जेब में पैसा डाले, मतलब सीधा सीधा उपभोक्ता के जेब में पैसा डाले, और उपभोक्ता के जेब में जब पैसा जाता है, किसान के जेब में जाए, मजदूर के जेब में पैसा जाए, तो बैंक में रखता नहीं है वो, सीधा पैसा बाजार में आता है, दूसरे महीने उसका असर दिखता है। और देश भर में जहां 19% के ऑटोमोबाइल सेक्टर में गिरावट है, छत्तीसगढ़ में मार्च महीने में 35% तक उछाल था, और टोटल में जनवरी से लेकर आज अक्टूबर नवंबर तक देखें तो 25% उछाल है छत्तीसगढ़ में। सराफा में 84% की उछाल है, रियल इस्टेट में 1.5 गुना उछाल है। तो इनको नहीं समझ आता तो कम से कम मनमोहन सिंह जी से सीख लेते हैं। हम लोग मनमोहन सिंह जी से सीख किए हैं, आम जनता के जेब में पैसा डालो। आपने 1,64,000 करोड़ रुपया RBI से निकाल लिया, कहाँ है मंदी का सर? किसको दे दिए पैसा? यदि उसी आम जनता के पैसे देते वो बाजार में आता, बाजार आते दुकानें, व्यवसाय चलता, व्यवसाय चलता मतलब उद्योग चलता। तो आज आपने उपभोक्ताओं के हाथ बांध दिए हैं, अब उद्योगपति कहते उद्योग चलाओ, कैसे चलाएगा उद्योग? डिमांड ही नहीं है।
खाना कम हो गया है, भोजन कम हो गया है, औसत भोजन लोगों का, तो देश को अब केवल भावनात्मक आधार पर नहीं चला सकते, अर्थव्यवस्था तो अर्थव्यवस्था के सिद्धांत पर चलेगा।